हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल BYC में। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं अपने 3 छोटे सर्किट के बारे में। देखिए, एक छोटा सर्किट है जो है PAM 8403। ये एम्पलीफायर सर्किट होता है जो कि 5 वोल्ट से वर्क करता है और ये डबल चैनल का है। 5 वाट जो है दोनों चैनल में आउटपुट हमें देता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, ये एक मेरे पास एक चार्जिंग सर्किट है जो कि C टाइप का है चार्जिंग सर्किट। ये एक C टाइप का चार्जिंग सर्किट है जो कि इस एम्पलीफायर को सप्लाई देगी। एक 3.7 वोल्ट की बैटरी उसको चार्ज करने के लिए काम में आएगा। उसके बाद बात करते हैं मैं अपने जो है ब्लूटूथ सर्किट की। ब्लूटूथ सर्किट जो इस एम्पलीफायर को सिग्नल देगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक छोटा ब्लूटूथ सर्किट होता है। एक हमारे पास बड़ा ब्लूटूथ सर्किट ये वाला भी होता है। देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, हमारे पास एक छोटा ब्लूटूथ सर्किट है, इसको भी यूज करके आप पोर्टेबल एक ब्लूटूथ स्पीकर बना सकते हैं। एक पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर में काम आने वाले सर्किट है। ये छोटा ब्लूटूथ सर्किट है, थोड़ा बड़ा ब्लूटूथ सर्किट। इसमें थोड़े कंट्रोल भी दिए हुए होते हैं जो कि वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, नेक्स्ट और जो है FM का दिया होता है। इसमें जो है मेमोरी कार्ड आप लगा सकते हो, USB लगा सकते हो। तो ये थोड़ा मॉडिफाइड एक सर्किट है और ये एक मिनी सर्किट है। ओके फ्रेंड, तो इन्हीं को हम यूज करके पोर्टेबल जो है ब्लूटूथ स्पीकर बनाना। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर।